नहीं तो मैं लाल लितर लेना है तो पा तेन लंबिया लेना है। खुला मैदान है, चेक करो 30,000 चूजे की पावर। सर्दी से इसका बुरा हाल हो गया। 5 मिनट के अंदर सारा चूजा सेट कर दिया है। मजाल है ये चूजा दरवाजे से हिल जाए। और देखते हैं क्या मसला है इसको। मेरे इन 4 साल के सर्विस में समझ लो हजीरे के अंदर खतरा है। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू हसनैन भाई फकिया व्लॉग न्यू ब्रांड अदर वीडियो में। फकिया डे ओनली 26 होने जा रहा है आज, यानी कि फकिया पोल्ट्री फार्म का चूजा आज 26 दिन का हो चुका है। नहीं सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है। गुफ्तगू तो चलती रहेगी, पहले तो चलते हैं हजीरे में और जाकर चेक करते हैं हमारे चूजे की क्या कंडीशन है। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। मेरे इन 4 साल के सर्विस में आज तक ये ऑरेंज लाइट नहीं जली। अब जाने का टाइम हो चुका है तो ऑरेंज लाइट का भी दीदार हो गया है। जब भी ये ऑरेंज लाइट जले समझ लो हजीरे के अंदर खतरा है। फकिया कंपनी का जो टारगेट था तकरीबन वो भी हमारा खत्म होने जा रहा है। इसी के साथ साथ मेरे पाकिस्तान जाने का भी टाइम हो रहा है। पॉइंट वाली बात ये बताता हूँ, इंशाल्लाह पाकिस्तान जाने से पहले तो उम्रा करूंगा। सुभान अल्लाह, बड़ा चंगा काम कर रहे हो। अल्लाह के हुक्म से फिर मदीना शरीफ जाऊंगा और वहां से सीधा जाऊंगा रियाद। रियाद मेरी कंपनी का दफ्तर है, वहां पर जाना मेरा बहुत ही ज्यादा जरूरी है। समझ रहे हो? जैसे ही हमारा ये काम खत्म हो जाएगा तो इंशाल्लाह पहली तारीख के अंदर मैंने यहाँ से निकल जाना है। ये फंस गया सीएम, क्योंकि मेरी 1-2 जगह अपने दोस्तों से मुलाकात भी होनी है। इंशाल्लाह वो भी अपने व्लॉग में लेकर आऊंगा। टाइम होना मेरे पास शॉर्ट, अगर तो होगी तो ठीक, ना हुई तो फिर पाकिस्तान तो जाना ही पड़ेगा, नहीं तो फ्लाइट मिस हो जाती है। हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा। बाकी ये काम तो हमारा चलता रहेगा। तो चलें वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि आज हमारे चूजे की क्या कंडीशन हो चुकी है। अभी हजीरे में आया ही हूँ और चूजा तो हमारा ऐसे बैठा हुआ है जैसे कि सर्दी से इसका बुरा हाल हो गया। हमेशा एक बात याद रखो, जब भी सारा चूजा बैठ जाए तो आप समझ जाओ कि चूजा बीमार हो चुका है। जो चूजा हमारा सही है वो इस वक्त खा पी रहा है और जो चूजा हमारा बैठ चुका है वो थोड़ा सा मैन्युफैक्चर हो चुका है। ओए सारा चूजा ही बैठ गया आज तो। मेरे जाने का टाइम है और ऊपर से चूजे का भी काम हो चला है। चलो यार अल्लाह खैर करे, फिलहाल इसको हिलाते हैं और देखते हैं क्या मसला है इसको। अभी मैंने सारे चूजे को हिला दिया है। अब थोड़ा सा चूजा सही हुआ है, नहीं तो कसम बिल्लाह मुझे टेंशन हो गई थी कि चूजा ज़्यादा बीमार तो नहीं हो गया। बाकी अल्लाह खैर करे। आज हमारा चूजा माशाल्लाह 26 दिन का हो चुका है, पीछे इसके भी 4 दिन बाकी हैं। फिर आप लोगों को पता चल जाएगा कि हमारा चूजा जो है 30 दिनों के अंदर कितने किलो का हो चुका है। और ये टारगेट मेरे लिए थोड़ा सा मुश्किल भी था, लेकिन अल्लाह खैर करे अब इतना मुश्किल नहीं रह गया। अब चलता हूँ पीछे ताकि जो चूजा बैठा हुआ है इसको हिला लें। मजाल है ये चूजा दरवाजे से हिल जाए। अभी मैंने चूजे को हिलाया है तो माशाल्लाह अब थोड़ा सा बेहतर हो चुका है चूजा। अब इसको इसी तरीके से हिलाऊंगा ताकि हमारा चूजा सही भाग दौड़ सके। अगर मैं खींच लेकर हिलाता हूँ इसको तो चूजा हमारा सही भागता नहीं है। अब डंडा पकड़ के मैंने हिलाया तो सारा सेट हो गया है। प्लेटें खाली कर लेते हैं, सारी प्लेटें फुल हो गई हमारी। ये सही किया जो रात को एक पंखा चला दिए। अगर रात को पंखा ना चलाते तो हजीरे के अंदर हफ्स ही रहना था। माशाल्लाह अब हमारा चूजा पहले से बेहतर है यार, शुक्र है। अभी हिलाया तो इसकी जान में जान आई है। चेक करो 30,000 चूजे की पावर। जिधर देखो चूजा ही चूजा नजर आएगा। अब हिलाया है ना तो माशाल्लाह सही हो गया है। मुझे पहले पता ही नहीं था, नहीं तो इसको डंडे से हिलाता। आगे से इसको डंडे से हिलाने फिर भागता है सही। फिलहाल अब प्लेटें खाली कर लेते हैं पहले।
1 hour later. लाल प्लेटें मैंने खाली कर दी हैं। अब हमारी मशीनें ऑटोमेटिक चल जाएंगी सारी की सारी। कोशिश यही करनी है कि अपनी मशीनें फुल होनी चाहिए। बाकी चूज़े का वजन हो ना हो उससे हमारा कोई लेना देना नहीं। मशीन फुल है तो चूज़ा सेट है। बाकी चूज़ा बीमार हो ना हो उसकी टेंशन नहीं लेनी। अपना काम फिट रखना है बस आपने। अब चलते हैं उस चूज़े को हिला लें जो बीमार हो चुका है। अब चलता हूँ इन सब चूज़ों को हिला लूँ। ये ना हो ये भी अपनी औकात दिखा दें। ये चूज़ा छुपा हुआ है सारे का सारा यहाँ पर, जबकि ये छुपने वाली जगह है कोई खुला मैदान है। पॉइंट वाली बात ये है मोटे टेट डाले मेरा टाइम कटा दे एक बारी, नहीं तो मैं लाल लितर लेना है तो पा तेनों लंबिया लेना है। यहाँ का चूज़ा अभी हमारा थोड़ा सा डैमेज है। फिलहाल तो पहले इन सब को हिला लेते हैं। ये ना हो ये भी औकात दिखा दें अपनी। बाकी अब ये तो खाता रहेगा। अब मुझे भी जेल से बाहर निकलना चाहिए जल्दी से। माशाल्लाह अब हुआ ना हमारा चूज़ा सेट। 5 मिनट के अंदर सारा चूज़ा सेट कर दिया है। नहीं तो पहले तो एंड हुआ पड़ा था इसका। अभी हिलाया तो सारा चूज़ा सेट हो गया है। माशाल्लाह कैसे भागने लग गया है। अब आता जा रहा है मेरी तरफ। बस अल्लाह पाक ऐसे ही रखे इसको। माशाल्लाह सारा चूज़ा ही सेट हो गया। अब हजीरे का काम अब मेरा ख़त्म हो चुका है। अब चलता हूँ वापस। ज़्यादा अंदर खड़ा होना सही नहीं है। ये ना हो चूज़ा बीमार हो जाए फिर आगे बेचारा मुझे देख के परेशान हो जाता है। आज माशाल्लाह हमारे पास 4 ट्रेले आए हैं जी खुराक के। चूज़ा जाने का टाइम हो गया है तो साइयों ने खुराक भेज दी है। पानी भी चेक कर लेता हूँ कितना है इसके अंदर। पता नहीं दवाई ख़त्म हुई भी है कि नहीं। अभी तो 600 पानी इसमें है यार। जब मैं आया था तो 800 पानी था इसमें। अभी सारे चूज़े को सेट किया तब जाके पानी पिया इन्होंने। चलो शाम को खुद ही ख़त्म हो जाएगा। यहाँ पर ही मेरे व्लॉग को एंड करने का टाइम हो चुका है। हजीरे की कंडीशन मैंने आपको दिखा दी है और इसी के साथ चूज़े का भी आपको बता दिया है। इस वक्त हमारा चूज़ा किस हाल में है और किस हाल में नहीं है। अंदर खाते देखा जाए तो चूज़ा मेरी तरह हडरामी है, जो ना उठता है ना बैठता है ना खाता है ना पीता है। बस यही अपने माइंड में रखता है कि बैठे बैठे सब कुछ मिल जाए। बहुत चंगा ना मैं। तो ये तो होने वाला नहीं है। तो इससे साबित क्या हुआ, जो चीज़ें इंसान में पाई जाती हैं वैसी कुछ चीज़ें जानवरों में भी पाई जाती हैं। अब यहाँ पर हमारे मुदीरों को ही देख लो। अब चूज़ा जाने का टाइम है तो 4 ट्राले खुराकें भेज दी हैं। मुझे एक बात बताओ, जब चूज़े ने खाने ज़्यादा से ज़्यादा कितना खा लेगा? 150 खीस खा लेगा। बाकी जो 150 खीस है वो किधर करना है? ये बात अगर किसी को बोलते वो कहेगा वो जी ये तो भाई हडरामी वाली बातें हैं ये वो। तो ये तो उनके लिए बेसिकली छोटी सी चीज़ है, जैसे कि मैं आपको भी दिखा देता हूँ। अब हमारे चूज़ा जाने का टाइम है तो माशाल्लाह से इधर 300 के करीब खीस आ गया। बात असल में ये नहीं कि खुराक आए ना, इससे मेरा कोई लेना देना नहीं है। मैंने तो वैसे ही चले जाना है। लेकिन ऐसी चीज़ें इनको खुद समझनी चाहिए। यानी कि अगर तो चूज़ा खुराक नहीं खा रहा, जैसे कि मेरा चूज़ा इस वक्त बीमार है तो वो खुराक नहीं खा रहा, तो इतनी खुराक का क्या करना है? अचार करना है? बस मालकों का नुकसान होता है इस तरह। लेकिन ये बातें हम उनको नहीं बोलते, ये वो जाने, उनका मैटर जाने। लेकिन हमारे तो भाई जाने का टाइम है, हमें तो इस चीज़ से कोई लेना देना नहीं है। और यहाँ पर ही मैं अपने व्लॉग को एंड कर रहा हूँ। बाकी अपना ख्याल रखें, मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। अस्सलाम वालेकुम।